ही रूप है। जैसे माँ पार्वती, उनकी पास तो कोई शस्त्र था ही नहीं, पंडा के रूप में वो हमारा पालन पोषण करती है, हमें बहुत सारा प्यार देती है और अपने बच्चों का ध्यान रखती है। लेकिन जब महिषासुर का वध करना, देखा माँ दुर्गा को, वाइट माँ दुर्गा को देख रही हो, हाथ जोड़ना। माँ मुझे शक्ति दे ताकि मैं जल्द से जल्द यहाँ से अपना अभ्यास। चल राइट, पीछे